बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल साइंस टीचिंग ज़ोन। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे क्लास एवीज़ को। क्लास एवीज़ में तमाम के तमाम बर्ड्स इंक्लूडेड हैं। और सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं इनकी बॉडी कवरिंग को। जैसे आप सब जानते हैं कि जितने भी परिंदे होते हैं उनके क्या होते हैं, ऊपर पर मौजूद होते हैं। बर्ड्स हैव फीदर ऑन देयर बॉडी। फीदर्स हेल्प देम इन फ्लाइंग, स्टीयरिंग, कीपिंग वार्म एंड रिड्यूसिंग वाटर लॉस। मीन इनके जो पर होते हैं इनको किस में हेल्प आउट कर रहे होते हैं, उड़ने में हेल्प आउट कर रहे होते हैं। स्टीयरिंग कहते हैं, जैसे पता है स्टीयरिंग गाड़ियों का भी होता है, जो उसको क्या करते हैं, हमने जिस साइड पे जाना उस साइड पे मोड़ते हैं तो उस साइड पे मुड़ जाता है। तो यहाँ पे भी स्टीयरिंग से मुराद यही है कि परिंदों को ये क्या करता है, डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं। फीदर्स एज अ स्टीयरिंग वर्क कर रहे होते हैं। उसके अलावा इनकी बॉडी को वार्म भी ये रखते हैं, गर्म भी रखते हैं, और उनकी बॉडी से कम वाटर लॉस होने में भी ये क्या करते हैं, हेल्प कर रहे होते हैं। उसके अलावा क्या है कि ये वार्म ब्लडेड एनिमल है। वार्म ब्लडेड एनिमल्स उनको कहते हैं जो एंडोथर्मिक होते हैं। मींस बर्ड्स कैसे एंडोथर्मिक होती हैं कि ये अपनी बॉडी के अंदर हीट को खुद प्रोड्यूस करती हैं। मींस अगर बाहर का इन्वायरमेंट चेंज होता है, अगर उनको अपनी बॉडी के अंदर टेम्परेचर को मेंटेन करने की ज़रूरत पड़ती है तो वो अब खुद को मेंटेन करने के लिए हीट को इन्वायरमेंट से नहीं बल्कि अपनी बॉडी के अंदर खुद प्रोड्यूस करती हैं। तो वो वाले ऑर्गेनिज़म्स जो अपनी बॉडी के अंदर खुद हीट को प्रोड्यूस करके अपने आप को बैलेंस करते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, हीमियोथर्म्स कहते हैं। मीन दे मेंटेन देयर इंटरनल बॉडी टेम्परेचर बाय प्रोड्यूसिंग ऑन हीट एंड आर कॉल्ड होम्योथर्म्स। अब अगर हम इनकी बॉडी के स्ट्रक्चर को देखें तो इनकी बॉडी क्या होती है, स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है। मीन्स स्पेंडल शेप्ड बॉडी होती है। स्पेंडल शेप बॉडी से मुराद ये होता है कि इनके जो दोनों सिरे होते हैं वो क्या होते हैं, वो नोकदार होते हैं, बारीक होते हैं, और दरमियान से इनकी बॉडी क्या होती है, मोटी होती है। आम तौर पर हम जो बर्ड्स देखते हैं उनमें भी क्या होता है कि उनकी टिप और जो एंडिंग पॉइंट होता है वो बहुत ही क्या होता है, नोकदार होता है, और दरमियान से उनकी बॉडी क्या होती है, उभरी हुई होती है। ऐसे स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, स्ट्रीमलाइन बॉडी। और बर्ड्स की भी क्या होती है, स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है। नेक्स्ट क्या है कि फोर लिम्स जो इनके होते हैं ये मॉडिफाइड हो जाते हैं विंग्स में। फोर लिम्स कहते हैं जो आगे वाले टांगें बाजू होते हैं। जैसे अगर हम हैं ना तो हमारे बाजू हैं और हमारी टांगें हैं। जो परिंदे हैं ना, परिंदों की जो आगे वाली टांगें होती हैं, बाजू मतलब जो होते हैं वो किस में मॉडिफाइड हो जाते हैं, विंग्स में। और इनकी जो हड्डियाँ होती हैं ये बहुत ही लाइट होती हैं, लाइट वेटेड होती हैं, बिल्कुल हल्की सी होती हैं। क्यों ये अब हल्की सी होती हैं, क्योंकि ये अंदर से खोखली होती हैं, उनके अंदर एयर स्पेसेस मौजूद होती हैं। उसके अलावा बर्ड्स के ना दांत नहीं होते। क्या होती है कि इनकी ना आगे चूंच होती है, लाइटर शीथ होती है उनकी, जिसे हम बिल कहते हैं या बीक कहते हैं। इसने ये किसकी जगह पे होते हैं, टीथ की जगह पर। तो ये इसको किस लिए इस्तेमाल करते हैं, जब भी उन्होंने कोई दाना खाना हो, कोई इंसेक्ट वगैरह खाना हो, तो ये क्या करती हैं, अपनी उस बीक को इस्तेमाल करके उसको तोड़ती हैं और उसको खाती हैं काट कर। उसके अलावा ये ज़मीन वगैरह को खोदने के लिए अब अपनी इस बीक का इस्तेमाल करती हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं स्टर्नम। स्टर्नम कहते हैं चेस्ट बोन। जैसे हमारी इंसानों में भी जैसे पसलियाँ होती हैं ना, तो पसलियाँ यहाँ पे एक हमारे पास होती है, हड्डी होती है यहाँ पे, ऐसे पसलियाँ क्या होती हैं, अटैच होती हैं, रिब्स। तो क्या होता है कि ये जिस दरमियान वाली हड्डी पे कनेक्टेड होती हैं रिब्स, इनको हम क्या कहते हैं, चेस्ट बोन, स्टर्नम कहते हैं। बर्ड्स की क्या होती है कि बर्ड्स का जो चेस्ट बोन होती है उसके पास लास्ट पे क्या होता है, एक कील लाइक स्ट्रक्चर होता है जो इसको क्या करता है, जिसके ऊपर जो इसके वो वाले मसल्स जो फ्लाइट में इन्वॉल्व होते हैं, वो वाले मसल्स क्या होते हैं, इस कील बोन के ऊपर क्या होते हैं, अटैच्ड हुए होते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं इनमें डाइजेस्टिव सिस्टम को। तो डाइजेस्टिव सिस्टम में इनका ये है कि बर्ड्स के अंदर, बहुत सारी बर्ड्स के अंदर जो मतलब जैसे हम इंसान है ना, तो हमारे मौत के बाद हमारी खुराक वाली नाली आती है। खुराक वाली नाली को हम कहते हैं एसोफेगस।
फॉर एग्ज़ाम्पल ये हमारे पास एसोफेगस आ रही है, तो एसोफेगस क्या होती है, डाइवर्ट हो जाती है, मीन ऐसे डाइवर्ट हो जाती है, तो ये क्या बनाती है, क्रॉप बनाती है। अब ये जो क्रॉप वाला रीजन होता है, इसके ज़रिए बर्ड्स क्या करती हैं, फूड को इंजेस्ट करती हैं। उसके बाद आगे यहाँ से चलते जाएं तो जो इनका फूड पाइप होता है, ये आगे एक रीजन पे लेके जाते हैं जिसे हम स्टमक कहते हैं। इनका जो होता है ना, इनमें स्टमक को क्या कहते हैं, गिज़र्ट कहते हैं। जैसे हमारी मैदे की मस्कुलर वॉल्स होती हैं ना, जिसके क्या होता है कि वो रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, तो उनसे हमारा मैदे के अंदर फूड क्या होती है, पिसती है, हज़म होती है। तो इसी तरह बर्ड्स के अंदर भी क्या होता है, इनका जो गिज़र्ड होता है उसकी मस्कुलर वॉल्स होती हैं जो क्या करती हैं, फूड को क्रश करती हैं। फिर स्टमक के बाद जैसे हमारी इंटेस्टाइन आती हैं, इस तरीके से इनकी भी इंटेस्टाइन होती है। लास्ट पे फिर कॉलन होता है जिसके ज़रिए जो अनडाइजेस्टेड फूड होती है वो एज अ फीसिस बॉडी से रिमूव हो जाती है। अब हम देखते हैं इनमें सर्कुलेटरी सिस्टम। तो इनमें भी क्या होता है, जो हार्ट होता है वो 4 चैम्बर्ड होता है, मतलब कि 2 आर्टरिया होते हैं और 2 ही वेंट्रिकल्स होते हैं, और ये क्या होते हैं, कम्प्लीटली सेपरेटेड होते हैं। नर्वस सिस्टम देखें तो बर्ड्स के अंदर हाईली डेवलप्ड नर्वस सिस्टम, ब्रेन मीन्स, मौजूद होता है। उसके अलावा अगर इनके अंदर इंपॉर्टेंट सेंसेस की बात करें तो इनमें विजन और हेयरिंग, सुनने और देखने की दोनों जो सेंसेस होती हैं वो अच्छी खासी डेवलप हुई होती हैं। इनका इनमें बड़ा यूज़ होता है। रिस्पायरेटरी सिस्टम देखें तो जैसे हम हैं तो हम जो हमारी ऑक्सीजन है वो नाक या मुंह की तरफ से क्या होती है, अंदर जाती है। इसी तरीके के क्या होता है कि इनके भी जो नोज़ के ओपनिंग्स होते हैं, नॉस्ट्रल्स, ये आगे जाके फेरिंग्स में जाके ओपन होता है। फेरिंग्स के बाद ये ट्रैकिया में ट्रैकिया आता है। ट्रैकिया के बाद क्या आता है, ब्रोंकाई आता है। तो हवा इस रास्ते से क्या होती है, गुजर कर जाती है। द ऑर्गन ऑफ वॉइस कॉल्ड सेरिंग्स, जैसे हम इंसान हैं, हमारी बॉडी के अंदर जो आवाज़ प्रोड्यूस करने वाला आला है उसको लेरिंग्स कहते हैं, जबकि बर्ड्स के अंदर आवाज़ को प्रोड्यूस करने वाला जो ऑर्गन होता है उसको हम कहते हैं सेरिंग्स। ये कहाँ पर मौजूद होता है, जो ट्रैकिया है, ट्रैकिया के बिल्कुल आखिरी किनारे पर क्या होता है, सेरिंग्स मौजूद होता है। यहाँ पे पहले नोस्ट्रल से हवा गुजरती है, फेरिंग्स में जाती है, फेरिंग्स के बाद ट्रैकिया में जाती है, ट्रैकिया के बाद क्या होती है, ब्रोंकाई में आती है। तो ब्रोंकाई आगे क्या करती है, एक बहुत ही कम्प्लेक्स सिस्टम की तरफ लेके जाती है। अब वो कम्प्लेक्स सिस्टम किसका होता है, एयर सैक्स, हवा की थैलियों का होता है, ताकि वो अच्छे तरीके से क्या करते हैं, मौसर सांस ले सकें। ये जो एयर सैक्स होते हैं, ब्रोंकाई के बाद जो एयर सैक्स आते हैं, ये लंग्स में कनेक्टेड होते हैं, विच आर मेड ऑफ स्मॉल एयर ट्यूब्स। जो लंग क्या किस पे मुश्तमिल होता है, किस से मिलकर बना हुआ होता है, छोटे छोटे एयर ट्यूब से मिलकर बना हुआ होता है। इनको हम क्या कह रहे होते हैं, पैराब्रोंकाई कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है रिप्रोडक्शन। अगर हम बर्ड्स में रिप्रोडक्शन की बात करें तो इनके पास भी रेप्टाइल्स की तरह क्या होता है, एमनियोटिक एग मौजूद होता है, जिसके अंदर ज़्यादा अमाउंट में यॉक और एल्ब्यूमिन मौजूद होती है, जो इसको क्या कर रहे होते हैं, नरिशमेंट प्रोवाइड कर रहे होते हैं। उसके अलावा जो इनका एग होता है उसके ऊपर एक शेल भी मौजूद होता है, जो इसको क्या कर रहा होता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा होता है। इनमें अगर फर्टिलाइजेशन की बात करें तो फर्टिलाइजेशन इनसाइड द बॉडी होती है, मीन्स इंटरनल होती है, जबकि डेवलपमेंट क्या होती है, बॉडी के बाहर होती है, एक्सटर्नल होती है। जैसे मोस्टली सबसे कॉमन एग्जांपल ये होती है हैंस। क्या होता है कि वो जो है उनको इंक्यूबेशन में रखा जाता है, अंडों को। नेचुरली इंक्यूबेशन यही होती है कि जो हैन होती है वो अपनी हीट प्रोवाइड करती है एग्स को, और उनसे उसकी क्या होती है, डेवलपमेंट होती है। वो आउटसाइड ऑफ द बॉडी होती है। तो क्या है, बर्ड्स के अंदर फर्टिलाइजेशन इंटरनल और डेवलपमेंट क्या होती है, एक्सटर्नल होती है। अब बर्ड्स क्या हैं, ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अंडे देते हैं। तो वो वाले ऑर्गेनिजम्स जो अंडे देते हैं उनको क्या कहते हैं, एक ख़ास टर्म है ओवीपेरस। बर्ड्स क्या होते हैं, ओवीपेरस मीन्स वो जो अंडे देते हैं।
अगर इनकी फीडिंग हैबिट की बात की जाए तो जो परिंदे होते हैं उनकी बिल जो होती है, मीन जो उनकी चोंच होती है और उसकी ज़ुबान जो होती है, वो अब अगर ये मॉडिफाइड हुई हुई होती है डिफरेंट टाइप ऑफ फीडिंग हैबिट। मतलब अगर कोई परिंदा है वो इंसेक्ट खाता है तो उसकी जो चोंच होती है ना उसकी शेप और होती है, और जो बीज वगैरह खाते हैं उनकी चोंच क्या होती है उसी अपने फीडिंग हैबिट के अकॉर्डिंग क्या होती है, मॉडिफाई हुई होती है, मोटी पतली उस लिहाज से होती है। अगर हम बर्ड्स की टाइप्स की बात करें तो आपने देखा होगा कुछ बर्ड्स सिर्फ दौड़ती हैं और कुछ क्या करती हैं, उड़ती हैं। अब रनिंग बर्ड्स और फ्लाइंग बर्ड्स, रनिंग बर्ड्स में हमारे पास आ जाती हैं ऑस्ट्रिच, कीवी, रई और ईमू। ये क्या होती हैं, ऐसी होती हैं जो सिर्फ दौड़ सकती हैं लेकिन उड़ नहीं सकती। जबकि फ्लाइंग बर्ड्स में हमारे पास आ जाता है पिजन, पैरट, क्रो, ईगल, रॉबिन। ये सारी क्या हैं, उड़ने वाले परिंदे होते हैं। तो ये हमारे पास बर्ड्स की क्या है, दो टाइप्स हैं कि एक उड़ने वाली और एक क्या होती हैं, सिर्फ दौड़ने वाली। यहीं तक था हमारा आज का टॉपिक क्लास ईव्स, जो कि बर्ड्स के अकॉर्डिंग था। बर्ड्स की इसमें हमने कुछ मेन करैक्टरिस्टिक्स को डिस्कस किया है। उम्मीद है आपको इस लेक्चर की अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, इंशाल्लाह मैं उसका जवाब ज़रूर दूँगी। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो इसको दूसरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। मज़ीद ऐसे ही इंफॉर्मेटिव लेक्चर्स के लिए साइंस टीचिंग ज़ोन को सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर, कीप लर्निंग।